देखो, कुछ ट्रेनों में ऐसे स्टीयरिंग लगे होते हैं जो कार की तरह ऐसे लेफ्ट राइट घुमाए जाते हैं, लेकिन ट्रेन तो पटरी पर चलती है तो उसे लेफ्ट राइट तो नहीं कर सकते। तो फिर ट्रेन में ये स्टीयरिंग व्हील क्यों लगा होता है? दरअसल ये व्हील स्टीयरिंग का नहीं है, बल्कि ये ट्रेन की स्पीड को कंट्रोल करने का एक थ्रोटल है। वैसे तो ज्यादातर ट्रेनों में स्पीड कंट्रोल करने के लिए एक लीवर होता है जिनको आगे पीछे करके ट्रेन की स्पीड कंट्रोल की जाती है, लेकिन कुछ देशों की ट्रेन में लीवर की जगह ये स्टीयरिंग लगाए जाते हैं, क्योंकि बार बार लीवर को आगे पीछे करने से लोको पायलट का हाथ दर्द करने लगता है। लेकिन इस स्टीयरिंग की वजह से लोको पायलट को